क्या आपको सामान्य आवाजें भी बेहद तेज और असहनीय लगती है? हो सकता है आप हाइपरएक्यूसिस से पीड़ित हो, एक ऐसी समस्या जिसमें आम ध्वनियां भी दर्द का कारण बनती है। इसके लक्षणों में शामिल है कानों में घंटी जैसी आवाज, रिंगिंग, कान में दर्द, भारीपन या दबाव महसूस होना। लेकिन यह समस्या सिर्फ कान तक सीमित नहीं रहती। हाइपरएक्यूसिस आपकी मानसिक और सामाजिक सेहत को भी प्रभावित कर सकती है। अगर आपको भी ऐसे लक्षण महसूस हो रहे हैं तो देर न करें, आज ही संपर्क करें। डॉक्टर महेंद्र कुमार, एमबीबीएस, एमएस, ईएनटी, कंसल्टेंट ईएनटी, हेड एंड नेक सर्जन, दिए गए नंबर पर अभी संपर्क करें।